बैक। और क्योंकि आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है और ऑप्शंस हमारे पास ख़त्म हो गए हैं कि कितना ठंडा और क्या ठंडा खाएं, तो आज आई टीच यू हाउ यू कैन मेक फ्रूट आइसक्रीम क्रैकर्स एट होम। So let's start. As you can see, I have a very colorful spread around here. मेरे को ना क्योंकि एकदम ऐसे सुंदर खाना खाने में बड़ा मजा आता है, बोरिंग खाना दिखने होता है ना, मुझे मन ही नहीं करता खाने का। So let's start. The first one I am making with Mary biscuits. इसमें मैंने क्या किया है, मैंने चॉकलेट सॉस घर पे बनाई है, जिसमें मैंने पैन लिया है, उसमें बटर डाला है और फिर उसमें चॉकलेट डाली है और उसको थोड़ी देर के लिए 2-3 मिनट्स के लिए हीट किया है। एंड आपका मिक्सचर रेडी है। देन यू जस्ट टेक द बिस्किट, डिप इट इन द सॉस एंड फ्रीज इट फॉर लाइक 10-15 मिनट्स। तो वी डू दिस ताकि आपकी जो बिस्किट है वो अच्छी कड़क हो जाए और जब आप आइसक्रीम लगाए तो वो टूटे नहीं। सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट वन। आई शो यू हाउ यू कैन मेक इट विद डिफरेंट आइसक्रीम फ्लेवर्स एंड फ्रूट्स, ताकि आपके पास घर पे जो भी हो आप उससे बना लेंगे। मेरे पास काफ़ी कुछ था तो मैं आपको सब कुछ दिखा दूँगी। So this one first I'm taking strawberry ice cream और थोड़ा जल्दी जल्दी बनाएं ताकि आइसक्रीम मेल्ट ना हो जाए। मेरा तो इतने में ही खाने का मन कर गया यार। So one layer of ice cream, strawberry ice cream। अब strawberry ice cream के साथ I think banana would go। So cubes of banana and I'll top it off with some Nutella। फटाफट इसको रख देंगे फ्रीजर में। So next one I'm just gonna cover it halfway। मेरी चॉकलेट की जो मेहनत है वो भी तो दिखनी चाहिए, सब आइसक्रीम से कवर कर दूंगी तो कैसे होगा। एंड नाउ आई एम गोना पुट वाटरमेलन। इज इट? सो नाउ लेट्स कम टू माय फेवरेट वन विच इज द चॉकलेट वन। तो इसमें मैंने बिस्किट भी चॉकलेट ली है और आइसक्रीम भी चॉकलेट ली है, बिकॉज व्हाई नॉट। Who doesn't love chocolate यार? This one is tricky because biscuit का surface area कम है, but I'm gonna do it. अब इसके ऊपर हम क्या डालें? इसके ऊपर हम डालेंगे मैंगो। अब if you want it, you can also make like a ice cream sandwich and you can close it ऊपर से। बट मुझे ऐसे ही खाना है तो मैं इसे ऐसे ही फ्रीज करूँगी, नहीं तो अब एक और बिस्किट लेके इसको ऐसे बंद करके एंड देन यू कैन फ्रीज इट एंड इट विल बिकम एन आइसक्रीम सैंडविच। सो इन द नेक्स्ट वन आई एम नॉट यूजिंग आइसक्रीम, आई एम यूजिंग पीनट बटर एंड दिस वन इज गोना बी क्वाइट फुलफिलिंग। यू नो गाइस, दिस इज गोना बी अ ग्रेट स्नैक व्हेन यू आर वर्किंग फ्रॉम होम। सुबह सुबह बस बना के रख दो फ्रीज़र में और जब मन करे, बोर हो रही हो कि मीटिंग में उठाओ, एक खा लो, मूड भी अच्छा हो जाएगा, पेट भी भर जाएगा। सो पीनट बटर, आई वॉज थिंकिंग ऑफ यूजिंग बनाना विद पीनट बटर बिकॉज इट्स अ क्लासिक कॉम्बिनेशन, बट बनाना हम ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं तो इसके ऊपर कुछ और डालेंगे। इसके ऊपर जेम्स डालते हैं। Pretty food।